नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, अगर इन 6 पेड़ों की छाल कहीं भी दिखे तो घर ले आएं, क्योंकि ये वो सेहत का अनमोल खजाना है जिसका पैसों से कोई मोल नहीं हो सकता है। सृष्टि के आदिकाल से मनुष्यों द्वारा वृक्षों को प्रयोग में लाया जा रहा है। वैज्ञानिक दृष्टि से वृक्ष और मनुष्य दोनों एक दूसरे के पूरक होते हैं। वृक्ष हमसे कार्बन डाइऑक्साइड लेता है, तो वहीं जीवन जीने के लिए हम वृक्षों से ऑक्सीजन लेते हैं। सबसे खास बात यह है कि वृक्ष हर तरह से जन उपयोगी होते हैं। तमाम वृक्ष ऐसे भी हैं जो अपने औषधीय गुणों को लेकर जाने जाते हैं, जिनकी पत्तियां, जड़ें और छालें भी काफ़ी लाभदायक होती हैं। तो आइए ऐसे ही कुछ एक औषधीय गुणों वाले वृक्षों से हम आपका परिचय कराते हैं आज, जिनके प्रयोग से आप खुद को कई तरह की गंभीर बीमारियों से बचा सकते हैं। सबसे पहले तो अर्जुन की छाल के बारे में जानते हैं। अर्जुन वृक्ष भारत में होने वाला एक औषधीय वृक्ष है। इसे घवल, ककुंभ तथा नदी सर्ज भी कहते हैं। अर्जुन के पेड़ की छाल को अलग अलग तरह से प्रयोग में लाकर कई गंभीर बीमारियों को दूर किया जा सकता है। 1 से 1.5 चम्मच अर्जुन की छाल का पाउडर 2 ग्लास पानी में तब तक उबालें जब तक कि पानी आधा न हो जाए। फिर इसे छान कर ठंडा कर लें। प्रतिदिन सुबह शाम 1 या 2 ग्लास पिएं। इससे ब्लॉक हुई धमनियां खुल जाएंगी और कोलेस्ट्रॉल कम होने लगेगा। रोज सुबह शाम नियमित रूप से अर्जुन की छाल के चूर्ण से तैयार चाय बनाकर आप पिएं, आपको अवश्य लाभ होगा। अर्जुन की छाल को कपड़े से छान लें। इस चूर्ण को जीभ पर रखकर चूसते ही हृदय की अधिक अनियमित धड़कनें नियमित होने लगती हैं। इसके अलावा सुबह अर्जुन की छाल का काढ़ा बनाकर पीने से रक्तपीत दूर हो जाता है। छाले के चूर्ण को मेहंदी में मिलाकर बालों में लगाने से सफेद बाल काले हो जाते हैं। नीम के पेड़ की छाल त्वचा रोगों के लिए बहुत ही लाभदायक होती है। त्वचा पर होने वाले फोड़े, फुंसी, दाद, खुजली इत्यादि में इसकी छाल का प्रयोग किया जाता है। इसके लिए इसे पानी में घिसकर संक्रमित स्थान पर लगाना होता है। भोजन करने से पहले रोज 1-1 चम्मच चूर्ण लेने से मधुमेह नियंत्रण में रहता है। इसके लिए पनीर के डोडे, एक प्रकार का फल, कुटकी, चिरायता, नीम की छाल एवं गिलोय के पत्तों को बराबर मात्रा में लेकर पाउडर बना लेना चाहिए आपको। नीम की पत्तियां भी फायदेमंद होती हैं। इसे पानी में उबाल लें और पानी ठंडा होने के बाद नहा लें। इससे आपको चर्म रोग होने की संभावना खत्म हो जाती है। बबूल का वृक्ष औषधीय गुणों से भरा हुआ होता है। यह मुंह के रोगों में बहुत ही लाभदायक होता है। यह स्त्रियों में बांझपन और पुरुषों में कमजोरी को दूर करता है। 20 ग्राम बबूल की छाल को 400 मिलीलीटर पानी में उबालकर बचे हुए 100 मिलीलीटर काढ़े को दिन में 3 बार पिलाने से भी मासिक धर्म में अधिक खून का आना बंद हो जाता है। 40 मिलीलीटर बबूल की छाल और नीम की छाल का काढ़ा रोजाना 2 से 3 बार पीने से प्रदर रोग में लाभ मिलता है। त्वचा के जलने पर छाल के बारीक पाउडर को थोड़े नारियल ऑयल में मिला करके जले हुए स्थान पर लगाएं, आपको लाभ होगा। इससे जलन दूर होने के साथ ही निशान भी नहीं पड़ेगा। छाल के पाउडर को पानी में उबालकर गरारे करने से मुंह के छाले ठीक हो जाते हैं। गजपीपली को आम भाषा में मैदा लकड़ी कहा जाता है। इसकी छाल ग्राही यानी कि भारी होती है। अतिसार के रोग में इसकी छाल बहुत ही उपयोगी होती है। छिले हुए जख्मों में इसके ताज़ा या सूखे तने को घिस कर लगाने से जख्म जल्दी भर जाता है। इसके बारीक चूर्ण का लेप बनाकर लगाने से हड्डी टूटने वाला दर्द, चोट, मोच, सूजन, गठिया, साइटिका और कमर दर्द ठीक हो जाता है। मैदा लकड़ी एवं आमा हल्दी को बराबर मात्रा में लेकर चूर्ण को 1-1 चम्मच दूध के 10 दिन तक सेवन करने से भी चोट, मोच का दर्द दूर हो जाता है। जी हाँ, बस इसको दूध के साथ आपको सेवन करना है। अशोक, मान्यता के अनुसार अशोक को शोकनाशक वृक्ष कहा जाता है। इसके नीचे बैठने से मन का शोक नष्ट होता है। इसका औषधीय गुण भी है। अशोक की छाल और पुष्प को बराबर मात्रा में सुबह पानी में भिगो कर रख दें, रात में रखें अगर आप चाहें तो, और सुबह इस पानी को छान करके पी लें। ये आपके लिए बहुत ही लाभकारी साबित होगी। अशोक की छाल 40 से 50 मिलीलीटर काढ़ा पीने से खूनी बवासीर में खून बहना बंद हो जाता है। फोड़े फुंसी को दूर करने के लिए इसकी छाल को पानी में उबालकर काढ़ा बना लें। इसमें थोड़ा सरसों ऑयल मिला करके लगाने से जल्दी असर होता है। इसके अलावा महिला संबंधी दिक्कतों में चूर्ण में मिश्री मिलाकर गाय के दूध से 1-1 चम्मच लें, आपको लाभ होगा।
इसके बाद नंबर आता है वट वृक्ष का। वट वृक्ष हिंदू धर्म में बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। यह पर्यावरण की दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। इसके पत्ते और जटाओं को पीस करके लेप लगाना त्वचा के लिए लाभकारी होता है। वट वृक्ष के छाल के काढ़े में गाय का घी और खांड मिलाकर पीने से वादी बवासीर में लाभ मिलता है। इसकी छाल को छाया में सुखाकर इसके चूर्ण का सेवन मिश्री और गाय के दूध के साथ करने से स्मरण शक्ति बढ़ती है। छाल और जटा का चूर्ण मधुमेह रोग को दूर करता है। इसके पत्तों के राख को अलसी के तेल में मिलाकर लगाने से सर के बाल उगाते हैं। इसके कोमल पत्तों को तेल में पकाकर लगाने से सभी केश के विकार दूर होते हैं। दांत के दर्द में इसका दूध लगाने से दर्द दूर हो जाता है और दुर्गंध दूर होकर दांत ठीक हो जाता है और कीड़े नष्ट हो जाते हैं। मुंह में छाले, जलन, मसूड़ों में जलन एवं सूजन में इसकी छाल के चूर्ण की 2 से 5 ग्राम की मात्रा में रोजाना सुबह शाम पानी से सेवन करना चाहिए। 1 महीने तक ऐसा करने से आपको लाभ नज़र आने लगेगा। जी हाँ दोस्तों, तो आज ये थी आप सभी के लिए जानकारी। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।